से गाड़ी डायग्नोज करवाई है, तो डायग्नोज करके पता चला है जो मॉडरेटर जो है ये ख़राब हो चुका है। और ये वाली जो गाड़ी है ये बिल्कुल लोकल मेंटेन्ड कार है, एक दफ़ा भी कस्टमर मतलब कंपनी के अंदर गाड़ी लेके नहीं आए हैं। और जो गाड़ी है वो भी तकरीबन कह लें आपके मतलब अराउंड मीटर के ऊपर जो है वो 2 लाख से प्लस चली हुई है गाड़ी। और जो मेंटेनेंस एबीएस मॉडरेटर होता है जो हमारी मतलब एक आने वाला जो काम है वो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले जो मॉडरेटर है उसकी फ़िटिंग करते हैं। फ़िटिंग करने के बाद उसके जितने भी पाइप्स वगैरह हैं इन आउट वाले वो सारे पाइप फिट करेंगे। फिर इस मॉडरेटर को गाड़ी के ऊपर रजिस्टर्ड करेंगे और एक्टिव करेंगे क्या आया कि हमने जो गाड़ी को डायग्नोज किया है वो डायग्नोजिंग हमारी क्लियर है। जो चेक इंजन लाइट्स वगैरह आ रही थी एबीएस वाली और ब्रेक वाली, क्या वो न्यू मॉडरेटर लगाने के बाद ख़त्म होती हैं या नहीं होती हैं। से आप पुश स्टार्ट बटन को इस तरह प्रेस करेंगे तो आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। उम्मीद करते हैं आपने हमारी इस वीडियो से कुछ सीखा होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।